हेलो हाय गाइस, वेलकम बैक टू टॉय। मैं मोहम्मद रईफ। मैं अनबॉक्स करता हूँ लेटेस्ट और यूनिक टॉयज़। तो मैं जब के लिए लाया हूँ टॉय गन का कलेक्शन। फ्रेंड्स ये देखिए, इसमें आते हैं फ्लैशलाइट्स और साउंड इफेक्ट्स। तो चलिए फटाफट से इनको अनबॉक्स कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं ये वाली AKM टॉय गन ले लेता हूँ। इसको हम निकाल लेते हैं। इसके सारे अटैचमेंट्स अलग अलग आते हैं, हम इन सब को जुड़ा लेना होगा। तो सबसे पहले तो इसका पीछे का स्टैक लगा लेते हैं। और ये देखिए, इसमें मैगज़ीन भी दी गई है। अच्छा, इसके मैगज़ीन में ये देखिए सेल्स आते हैं। इसमें 3 बैटरीज आती है। मैं 3 भी बैटरी से इसमें डाल लेता हूँ। मैंने इसमें बैटरीज डाल लिए हैं। अब इसको हम फायर करते हैं। वाह, काफ़ी बढ़िया दिख रही है। और ये देखिए, एक बार लाइट्स ऑफ करके देखते हैं। सारे लाइट्स ऑफ कर दिए हैं। क्या कमाल के लाइट इफेक्ट्स इसमें मुझे बहुत बढ़िया लगे। अभी हम दूसरी गन देख लेते हैं। ये वाली देख लेते हैं। ये देखिए, ये है हमारी M416 है, PUBG वाली। या M16 भी कह सकते हैं आप इसे। ये देखिए, दिखने में काफ़ी बढ़िया दिख रही है। और इसके सामने यहाँ देखिए कुछ रोटेटिंग जैसा दिया गया है। इसमें भी हम बैटरी डाल लेते हैं। इसमें 4 बैटरीज आती है। और ये देखिए सामने किस तरह से रोटेट हो रहा है। तो देखा फ्रेंड्स, अपने डार्क रूम में इसकी लाइट कितनी ज़्यादा आ रही थी। और इसके नीचे यहाँ कुछ रोटेट भी कर रहा था ड्रिलर जैसा। तो ये मुझे इससे भी, पहली वाली गन से भी काफ़ी बढ़िया लगी। और देख लेते हैं इसके बाद में हम ये वाली देख लेते हैं। इससे पहले के वीडियोस में हमने इसे देखा था। ये M249 है, PUBG की मशीन गन। बहुत ही बढ़िया होती है। इसमें भी 3 बैटरीज आ जाती हैं। सारा अटैचमेंट्स लगा लिए और बैटरीज भी डाल लिए। अब फायर करते हैं। वाओ, ये देखिए। और लाइट देखिए। वाओ, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स। वाओ फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा लाइट आ रही है। इसका ये बुलेट फायरिंग मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर ये रियल में बुलेट्स भी फायर करती तो बहुत अच्छा होता। नेक्स्ट गन देख लेते हैं हमारी।
अगली वाली गन में ये देखिए एक टायर भी है इसमें, इसको निकाल लेते हैं बाहर और इस टायर में जो है लाइट्स आती हैं। में तो बहुत बढ़िया लग रहा है। गन को निकालते हैं। चलिए इसमें बैटरीज डालने होंगे। ये वाला टाइगर मुझे काफ़ी फनी लगा। इसमें 3 बैटरीज डाली है। इस टायर पर एम करना होता है बिल्कुल सेंटर में। अगर हमारा निशाना सही है तो ये टायर घूमने लगता है और इसमें से लाइट्स आते हैं। करीब से एक बार मारते हैं। ओ ये देखिए इस तरह से घूमता है। टारगेट से 15 फीट दूर खड़ा हूँ मैं। अभी इस पर फायर करते हैं। वो मिस हो गया। वाह ये देखिए मिस। वाह ये देखो फ्रेंड्स कितनी लाइट आ रही है। तो फ्रेंड्स सभी गन काफ़ी बढ़िया लगी मुझे, खास करके M416 और M24 मुझे बहुत अच्छी लगी। तो फ्रेंड्स आपको कौन सी अच्छी लगी कमेंट करके बताना। इस वीडियो में नहीं मिलते हैं अगली वीडियो में और नए टॉयज के साथ। तब तक के लिए बाय। अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। बाय।